औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का मौजू है ये जोड़ों से आवाज़ों का आना, जोड़ों का कड़कड़ाना, जोड़ों से कड़ाके निकलना, जोड़ों से आवाज़ें आना, जोड़ों का कड़कड़ाना। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग जब उठते बैठते हैं तो उनके जोड़ों से आवाज़ें आती हैं, ख़ास करके हमारे जो ये घुटने होते हैं इनसे आवाज़ों का निकलना। और इसके अलावा आपने देखा होगा कि दौरान नमाज रुकू और सजदे में जब कोई जाता है तो उस वक़्त भी कुछ लोगों के आवाज़ें आती हैं कड़ाके निकलने की। तो ये असल में मर्ज़ जो है ये रतूबत असलिया जो है इंसानी उसकी कमी की वजह से होता है और दूसरे नंबर पे खुश्की की वजह से होता है। जिन लोगों को खुश्की का सामना है, बहुत ज़्यादा उनकी खुश्की पैदा होती है जिस्म के अंदर, उन लोगों को ये मसला ज़्यादा होता है जोड़ों को कड़कड़ाने का या जोड़ों से आवाज़ों के आने का। हमारा जो आज का टॉपिक है इस मौजू के ऊपर ही है और इसका मुकम्मल असबाब, इलामात जो है और मर्ज़ का इलाज आज हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। आज एक बेहतरीन किस्म का जो नुस्खा है जो आप दोस्तों को दिया जा रहा है इस हवाले से। तो ये जो नुस्खा है ना सिर्फ रतूबत असलिया को पैदा करता है, जिस्म की खुश्की को दूर करता है, बल्कि ये असर नौ जो है जोड़ों के अंदर रतूबात पैदा करता है ताकि आवाज़ें जो आती हैं जोड़ों के कड़कड़ाने की वो ख़त्म हो जाती हैं इस नुस्खे के साथ। इस नुस्खे की तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि हफ्तों का ये सिलसिला चलता रहे। इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा है सबसे पहले उनकी बातें करेंगे, उसके बाद जो है उसके फ़वाइद के ऊपर आपको आगाह करेंगे। इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल है उनमें पहले नंबर पे है सौंफ और दूसरे नंबर पे है ज़ीरा सफ़ेद। सबसे पहले आपने ये दोनों अद्वियात लेकर इनको गिरदो गुबार से साफ़ कर लेना है, मट्टी वगैरह से साफ़ कर लेना है और इनको आपने ग्राइंड कर लेना है, सफ़ूफ बना लेना है, पीस लेना है। उसके बाद इसमें आपने शामिल करना है मगज़े कद्दू। इस नुस्खे में जो बाकी अज़ा हैं उनमें है मगज़े कद्दू, मगज़े पिस्ता और इसके अलावा जो है मगज़े पंबा दाना। उसके बाद इसमें नारियल सफ़ेद है। आप यहाँ पे थोड़ा सा आप हैरान होंगे कि नारियल सफ़ेद कैसे शामिल करना है। तो आप नारियल का जो सख्त छिलका होता है, जो सुर्खी माइल छिलका होता है बैक वाला, आपने वो ऊपर से उतार देना है। अंदर से सफ़ेदी माइल जो है वो आपने नारियल शामिल करना है। और इसका ये जो तमाम अद्वियात हैं इन तमाम अद्वियात का वज़न 100 ग्राम है। सौंफ भी 100 ग्राम है, ज़ीरा सफ़ेद भी 100 ग्राम है। उसके बाद जो मगज़े पिस्ता, मगज़े कद्दू, नारियल और बाकी आपको बताया मगज़े पंबा दाना जो है ये तमाम अद्वियात 100 ग्राम आपने लेनी है। ये तमाम अद्वियात 100 ग्राम लेकर आपने सफ़ूफ बना लेनी है। पहली दो चीज़ें आपने अलग पीसी हैं, सौंफ और ज़ीरे को। आप इसमें बाकी जो अद्वियात हैं इसको आप अलग पीसेंगे। ये तमाम अद्वियात जब बारीक सफ़ूफ हो जाएंगी तो उसके बाद आपने शहद 1 किलो लेना है और शहद का कवाम बनाकर तमाम अद्वियात आपने शामिल करनी है और इसकी आपने मजून बना लेनी है। ये माजून जो है ये आप सुबह शाम के हिसाब से आपने 2 टाइम लेनी है, सुबह और शाम के हिसाब से, और नीम गर्म दूध के साथ लेनी है। एक तो ये आपका मुकम्मल इलाज है। दूसरे नंबर पर आपने देसी घी और मक्खन का इस्तेमाल मरीज़ को करवाना है थोड़ा सा ज़्यादा, ताकि उसके अंदर जो खुश्की पैदा हो गई है उसके जिस्म के अंदर वो खुश्की जो है वो तरी की हालत में आ जाए, तरी में बदल जाए। जब तरी की हालत में आ जाएगी या तरी की हालत में बदल जाएगी खुश्की, तो आपका मरीज़ जो है वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगा और उसकी जो आवाज़ें आती हैं जोड़ों से वो मुकम्मल तौर पर गायब हो जाएंगी। ठीक है जी।
ये जो नुस्खा जैसा कि आपको बताया गया है, जोड़ों के कड़कड़ाने के कड़ाके निकलना या कड़कड़ाना या आवाज़ें निकलना जो है मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाता है, उसके ऊपर काम करता है। कुछ अर्सा के मुतवातर इस्तेमाल से आपका मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाता है। इसके अलावा यही नुस्खा रतूबत असलिया पैदा करता है, ठीक है जी, और खुश्की को ख़त्म करता है। आप इसका सबब के ऊपर बात करें तो इसका जो सबब है वो कसरत जमा है, जरियान है, कब्ज़ शदीद रहना, उसके अंदर भी ये मर्ज़ देखा गया है। इसके अलावा लिकोरिया में, औरतों में लिकोरिया में इस मर्ज़ को देखा गया है। तो ये जो नुस्खा है इन तमाम अमराज के ऊपर काम करता है। एक बेहतरीन किस्म का नुस्खा जो आप दोस्तों के हवाले किया है। तो आप इस नुस्खे को बनाएं, जिन दोस्तों को इस नुस्खे की ज़रूरत है इस्तेमाल करें। अपने फीडबैक से हमें लाजमी आगाह करें। आपके फीडबैक जो है हमें मज़ीद आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। हाजिर होंगे इंशाल्लाह ताला इसी तरह के मुफीद व मजरा वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।